होंडा सिटी 2007 मॉडल। इसके कैटलिटिक कन्वर्टर को किसी लोकल मैकेनिक ने, किसी साइलेंसर वाले ने निकाल के यहाँ पे आल्टो मेहरान की डोलकी लगा दी, जिसकी वजह से गाड़ी का साउंड भी ख़राब हो गया था। गाड़ी की पिक तो बिल्कुल ही ख़त्म हो गई थी। अगर मैं आपको क्लियर करके दिखा सकूँ तो इसके पाइपिंग देखें आप, बिल्कुल बंद हुए पड़े हैं, जिसकी वजह से गाड़ी का साउंड भी नहीं था, गाड़ी की एवरेज भी ख़राब होगी और गाड़ी की पिक भी ख़त्म हो गई थी। अब हम इसमें कैटलिटिक कन्वर्टर इंस्टॉल कर रहे हैं, जो इसमें ओरिजिनल आता है उसके रिप्लेसमेंट में हम इसमें चाइना का प्रीमियम क्वालिटी का कैटलिटिक कन्वर्टर लगा के दे रहे हैं, जिसकी 2 मंथ की वारंटी है। इंशाल्लाह गाड़ी की फ्यूल एवरेज, गाड़ी की पिक और गाड़ी की आवाज़, तीनों चीज़ें बेहतर हो जाएंगी। उसके बाद इसके सेंसर्स को हम मशीन पर अच्छी तरह से साफ़ करते हैं ताकि गाड़ी की इसकी को मुकम्मल सिग्नल मिले और गाड़ी की एवरेज बेहतर हो। जज़ाक।